दोस्तों, बदलते लाइफस्टाइल और मौसम के चलते अक्सर लोगों को खांसी की शिकायत रहती है। लंबे समय से चली आ रही खांसी यकीनन आपको पूरी तरह से परेशान करती है। ऐसे में जितना जल्दी हो सके आप इससे छुटकारा पाना चाहते हैं। खांसी आमतौर पर जुकाम और फ्लू का साइड इफेक्ट होती है और कई बार खांसी एलर्जी के कारण भी होती है। देखा जाए तो खांसी कई तरह की होती है और सर्दियों के मौसम में होने वाली खांसी सामान्य होती है, जो कि हमारे डॉक्टर द्वारा बताई गई दवा से और कुछ प्रचलित काउंटर पर मिलने वाले सिरप से सही हो जाती है। कई लोगों को सालों पुरानी खांसी होती है, जिसे काली खांसी या सूखी खांसी भी कहते हैं। कभी कभी ये खांसी बहुत भयंकर हो जाती है। काली खांसी में सांस फूलना, गले में बलगम आना, मुंह सूखना और थका हुआ महसूस होना ये खास लक्षण होते हैं। ऐसी खांसी वाले लोगों को दैनिक जीवन में बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। खराब खान पान और रहन सहन के चलते कभी कभी छोटे बच्चे भी सूखी खांसी के शिकार हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज हम बताते हैं एक आसान और घरेलू नुस्खा, जिसका इस्तेमाल करके आप काली खांसी या सूखी खांसी से बहुत जल्द छुटकारा पा लेंगे। और इसमें जो चीज इस्तेमाल होना है वो है अनार। दोस्तों, अनार को खून बनाने और सेहत सुधारने के लिए वरदान कहा जाता है। अनार का जूस या साबुत अनार खाने से न सिर्फ आपके चेहरे पर ग्लो आता है, बल्कि आप कई बीमारियों से बचे रहते हैं। लेकिन दोस्तों, सिर्फ अनार ही नहीं, अनार का छिलका भी किसी औषधि से कम नहीं है। काली खांसी और सूखी खांसी से पीड़ित लोगों के लिए अनार का छिलका एक रामबाण औषधि की तरह है और ये सूखी खांसी को बहुत जल्दी खत्म करता है। इसके लिए दोस्तों करना यह है कि आप अनार के छिलके को अच्छे से धोकर धूप में सुखा लें और सूखने के बाद इसका बारीक पाउडर बना लें। और दोस्तों, सूखी खांसी में इसका रोज सुबह और शाम आधा आधा चम्मच लेने से बहुत आराम मिलता है। आप इसको चाय के साथ या गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इससे आपको कोई फायदा नहीं होगा तो इसका कोई नुकसान भी नहीं है। और दोस्तों, अनार के नियमित सेवन से 10 से 15 दिनों में आपको खांसी से आराम मिलना शुरू हो जाएगा और धीरे धीरे आपकी खांसी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। और दोस्तों, अनार का छिलका खांसी के साथ साथ पेट के कीड़ों में भी बहुत लाभकारी है। दोस्तों, ये आम खान पान की चीजें हैं और इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। तो इजाजत दीजिए, एक नई जानकारी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।